आप यकीन नहीं करोगे, एक हेलमेट जिनकी कीमत है एक आलीशान बंगले से भी ज्यादा। जी हाँ, F-35 फाइटर जेट के पायलट का हेलमेट 2,80,00,000 से भी ज्यादा महंगा होता है। लेकिन इसमें बैठने वाले पायलट का हेलमेट अपने आप में एक सुपर कंप्यूटर है। लेकिन इस हेलमेट का नाम है हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले सिस्टम। इस हेलमेट का खास बात यह है कि इसमें लगे हुए सेंसर और कैमरा पायलट को 360 डिग्री तक व्यू देता है। यानी पायलट चाहे अंधेरे में हो या बादलों में क्यों ना हो, वो हर दिशा बिल्कुल साफ देख सकता है। डेली ऐसे मजेदार फैक्ट सुनने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करें।